अनदर ब्लॉग। तो आज हूँ संडे आज ब्लॉगटा मु स्टार्ट करुँची आफ्टरनून रु मोर जमी डेली रूटीन एंड मो पाखे बर्तमान बसी मोर सान भगिनी जे कि एका एका कुरकुर खाऊँ सेपटे गले भाग पड़ज बोली। तो आज एक्चुअली आम घर स्पेशल हूँ मटन चिकेन आउ माने बिलेटेड बर्थडे सेलिब्रेशन आमर सब बेले बिलेटेड ही बर्थडे सेलिब्रेशन कराऊँगी कहीं बार ठीक हाँ बार ठीक न था समस्त बर्थडे पाखापाखि संडे पड़ जाऊँगी आ सब जगर सेलिब्रेशन आम संडे ही रखीदे। तो सेपटे प्रिपरेशन चली मुझे पार्लर में आसली घर को एंड देखुची आप बढ़िया बादल बादल हो आकाश से भितर गोटे पकड़ी एठी देखिए मु किसी दिन है गायब हो जाती बिकज ब्राइडल मेकअप रे मुझे बिजी रही जाती ट्रैवलिंग वगैरह करूँ सो मुझे फ्री नथी से किसी ब्लॉग आसू नाला माने अपडेट नथी एंड एबे भी फ्री नहीं नेक्स्ट पुणी आउ थे अच्छी कॉल मुझे पड़ो से ब्लॉग डेली ब्लॉग आसी पार ना स्पेशली आउ बाकी तो मुझे शॉर्ट सब अपडेट करुँची। तो आज कड़े इवनिंग रे बुलबार भी प्लानिंग अच्छी मे बी देखा बास खाली क्लाइमेट एमती ही थाऊ वर्षा फर्षा न आसू ना नाटक पाउडर बेसी गला बोली ड्रेस फ्रेस खोल लगे हाँ मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल। आम चलू एक गेटअप नहीं छात वीडियो बना जहाँ लगुच आमर आहरी घंटाटे लगे रोसे सर मैंने मटन बसुची आ कोरियोग्राफर आमर जाऊँ आम सहित मिस 𝗄𝗁𝗺𝗵 एंड मो को पार्टनर जाऊँ मो सहित स्नेहा राणी नायक एंड मो मेन कैरेक्टर रे जाऊँ मिस प्रियंका नायक। थैंक यू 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 सो मच थैंक यू। तो आम स्टेज को आसीगलु बर्तमान थैंक यू सो मच थैंक यू जस्ट रेडी अछि लाइट कैमरा एक्शन चिकन आंब तीनटा होगला। तो चलतु जल्दी जल्दी खाईदेबा आग भी बढ़िया अच्छी जा टे बुलवा को आंब नहीं आंबर चोपा खाऊच तो सांग मैंने एक्चुअली खाई खोल चेंज करके सोई पड़ी कि रागिकी ठेली बेर न तो बाहर गोटे जगह को बुलवा जा तो मुझे फेंटा पीदेली चंडीर बोली से झगड़ा लगी मो सहित मुझे भावे आउ गोटे आने जाऊँ आसला आम बाहर आउ गोटे जगह को बुलवा जा तो कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह किणाई गला भाई ग्लास अच्छी ग्लास ग्लास गोटे दे दियो 10टा दे दे जगह को जाऊँ अलग प्रकार फिलिंग आज कौन एत बढ़िया आदर आज बड़ा मजा लगुच आम दी भौणी स्कूटी जाऊँ पछरे कौन गले कौन हजिगले आमर पल्टन सब अपा भाई मन समस्ते आम बाबा को आम छाड़ी देके समस्ते पड़े आसचु चल
यही आम रास्ता को एंजॉय करी जाऊँ गला ऑन द स्पॉट रे कोडे पहुँचुचु कौन से आपण मानक लोकेशन रे देखू। हाँ तो चलो पहुँचला पुणी आपण मान सहित देखा लोकेशनटा देखिए। A few moments later. Oh my god, let's पळाइलु पुतुड़ी जलप्रपात केते घाच घाच रोड चढ़ी फाइनली आमे समस्ते पहुँच गलु पुतुड़ी जलप्रपात पुतुड़ी वाटरफॉल रे। तो मु तो आगु आसी मम्मी रास्ता केमती बढ़िया थिला माल पिएंगे हम तो माल पिएंगे। माल की दे रहे एई जे बनलता पहाड़ थैंक यू फॉर बैकग्राउंड म्यूजिक लोकेशन लगुच फाइनली पानी पाखे आसी पहुँच तो एबर टाइम हो गला संध्या 6टा मैंने टोटल जना भी पड़ूना देखो लाइटिंग वगैरह सब ठीक अच्छे मो मुंड उपर चलुँच आम जीजु एते चिकन पत्थर ये पहाड़। हाँ उठाऊँची तो केमती लगिला जगटा आपण कहतु एक्चुअली जगह देखा बहुत बढ़िया अच्छी खाली जहाँ रास्तार प्रॉब्लम रास्ता टे बहुत खराब अच्छी सो से आसापी इच्छा हुए मुझे आगुरी 2-3 थर आसी सानू सहित समस्त सहित बुलाया आसलु मम्मी एरा सब फर्स्ट टाइम आसछन्ती। तो देखो टोटल जगटा वर्षा दिने बहुत ही पानी आसे अम्मा को देखो घोट जाएगी बस गुरुंडी गुरुंडी केंद्र जीवा गुरुंडी गुरुंडी ये देखो कार अधिक होगा चीटिंग करता है तू। ये संध्या हो गला आम घर को गला पुणी फुलबाणी आगे जाइसारू देन आपण सहित पुणी देखा तो पुतुड़ी एबे छाड़ीदेलु संध्या हो गलानी आपण मैंने देखिले रास्ता केमती सो बेसी लेट हो गले भी प्रॉब्लम हम तो आम एठू भी जाऊँ गला पुणी सांग मैंने बार टाइम हो गला राति 10टा आम पुतुड़ी आसला मु डायरेक्ट पार्लर को पलि आसती जेहेतु टे काम मोर गाड़ी चलया टाइम आगु देखी चला
डेली राति से टिके क्लास नौ गाड़ी चलेबार से गाड़ी चलाऊँ बही कौट बाड़ेला भाई मजा बाड़ेजु। हे हेलो गाइस तो राति गलानी 1टाए माने घंटे बाजिला आमर खाए पी सब कम सरला ए तो मुझे शोबा को जाऊँगी तो भाविली ब्लॉग एंड करमी जेहेतु तो ये ब्लॉगटा एंड कर दूँगी। आज वीडियोटा केमती कौन लगला से आपण मैंने कमेंट सेक्शन में मत जनइबे। आशा कर समस्त को बहुत मजा लगी आपण मैंने गोटे लोकेशन को आम थ्रू देखिपारे जहाँ को भी भल लगे से आसिक विजिट करेंगे। तो आज वीडियोटा देखिले फुल मजादार थिला केमती कौन लगे आपण मैंने जनइले मु बहुत खुशी हेबी। पुणी देखा आउ एक फ्रेश ब्लॉग रे से पर्यंत वेट करंतु नेक्स्ट ब्लॉग को। जो मैंने मो चैनल न्यू अच्छा प्लीज सब्सक्राइब करदे और पाखे बेल आइकन को भी प्रेस करदे। चलते रही सांग मैंने जय जगन्नाथ बाय बाय टाटा टेक केयर।